क्या तुम भी अपनी वीडियो में कुछ ऐसे साउंड इफेक्ट्स यूज कर अपनी वीडियो को इंगेजिंग बनाना चाहते हो? तो मैं तुम्हें आज 100 से भी ज़्यादा साउंड इफेक्ट्स बिल्कुल फ्री में देने वाला हूँ। तो तुम्हें फ्री में साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ पे ज्वाइन होकर डाउनलोड कर लेना।